बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने फेवरेट चैनल में जहां आपको रोचक और अद्भुत बातों की जानकारी मिलती है। तो आज मैं जो जानकारी आपके लिए लेके आया हूं उसे बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले अभी तक भी अगर आपने अपने इस फेवरेट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को एंड तक देखें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें और साथ में जो ऑल का ऑप्शन आता है उसे जरूर प्रेस करें। मित्रों, आज मैं जिस विषय पे आधारित वीडियो लेकर आया हूँ थोड़ा सा सीरियस है वो जो मैटर है या जो विषय है, और उसका नाम सुनते ही हम सब लोग घबरा जाते हैं। और जब इसका सामना हमारा कोई अपना कर रहा होता है तब डर के साथ साथ टेंशन भी बहुत बढ़ जाती है। दोस्तों, आज मैं जिस विषय पे ये वीडियो लेकर आया हूँ उसका नाम है वेंटिलेटर। जी बिल्कुल, ये शब्द हमने कई बार पहले सुना होगा या नहीं सुना होगा, लेकिन कोरोना वायरस के दौर में हम सभी ने इस वेंटिलेटर को वर्ड को बहुत ज़्यादा सुना होगा। हम सभी इससे परिचित हो चुके होंगे। मुझे नहीं लगता कि इससे कोई भी अनछुआ रहा होगा। लेकिन इस वीडियो को बनाते टाइम मेरी भगवान से यही दुआ रही थी, यही फरियाद रही थी कि भगवान कभी भी किसी को भी इस वेंटिलेटर का सामना न करना पड़े और न ही इसकी कभी ज़रूरत पड़े। सब स्वस्थ रहें और कुशल मंगल रहें। अब वीडियो का जो उद्देश्य था तो हम जान लेते हैं पहले कि वेंटिलेटर होता क्या है। कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी मैं आपको समझा सकूं, कुछ अच्छी जानकारी दे सकूं। ये जो आप देख रहे हो कि मरीज के मुंह पे लगा होता है, इसे ऑक्सीजन मास्क कहा जाता है, जो कि एक पाइप से जुड़ा हुआ होता है और मशीन पे जाके कनेक्ट हो जाता है। इसे वेंटिलेटर कहते हैं, जो कि ये जो सामने स्क्रीन देख रहे हो इस मल्टी पैरामीटर मॉनिटर से ये जुड़ा हुआ होता है सारा कनेक्शन। ये पूरी चीज़ को मिला के वेंटिलेटर कहा जाता है। ये जो आप स्क्रीन देख रहे हो इसमें 5 चीज़ें, कई बार आप हॉस्पिटल जाते होंगे या आप देखते होंगे एक स्क्रीन लगी होती है, उसमें 5 पैरामीटर या ग्राफ जो होते हैं वो दिखते हैं। बहुत सी चीज़ें हमें पता होती हैं लेकिन कई बार सबको नहीं पता होती हैं। तो जल्दी से जान लेते हैं इन 5 चीज़ें ये जो होती हैं ये किस किस काम आती हैं। सबसे पहला जो ग्राफ होता है वो होता है ईसीजी, यानी कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, जो कि सबसे ऊपर होता है। ये बताता है कि मरीज का हृदय की गति कैसे काम कर रही है, यानी 1 मिनट में ये कितनी बार हृदय पंप करता है। इसे एक ग्राफ के द्वारा देखा जा सकता है। सामान्यतः एक स्वस्थ मनुष्य जो होता है उसका 1 मिनट में 72 बार जो दिल है धड़कना चाहिए। दूसरा जो ग्राफ होता है ये बताता है बीपी के बारे में। इसमें 2 चीज़ें होती हैं, एक तो सिस्टोलिक बीपी होता है और एक डायलोस्टिक बीपी होता है। जो सिस्टोलिक बीपी होता है वो हमेशा ज़्यादा वाला पार्ट को बताता है और जो डायलोस्टिक बीपी होता है वो कम वाले को बताता है। तीसरे नंबर वाला जो ग्राफ होता है वो SpO2 दर्शाता है, यानी कि मरीज के ब्लड में ऑक्सीजन कितना है। ये हमेशा परसेंटेज में होता है और ये SpO2 ये हमने बहुत काम आया था हमारे कोरोना वायरस के टाइम पे। हम अपना ऑक्सीमीटर जिसको कहते हैं, ऑक्सीजन का नाप तोल करने के लिए। चौथे नंबर पे जो आता है ग्राफ उसे कहते हैं रेस्पिरेशन का ग्राफ। इसमें क्या होता है, मरीज कितनी बार सांस लेता है और कितनी बार छोड़ता है ये उसको दर्शाता है। 5वें नंबर में इसमें मरीज का टेम्परेचर नापने वाला ग्राफ होता है, जो कि सेल्सियस या फ़ारेनहाइट दोनों में होता है। ये मॉनिटर करने के साथ साथ हवा भेजने और वापस लाने का काम भी करता है जब हमारा शरीर खुद से सांस लेने में सामर्थ्य नहीं होता है। प्राय 2 तरीके के मरीज होते हैं। एक वो जिनको सांस लेने में कम प्रॉब्लम होती है तो इनको सिर्फ ऑक्सीजन का मास्क लगा दिया जाता है, और जिनको गंभीर समस्या होती है, सांस ले पाने में दिक्कत होती है, तो उनको वेंटिलेटर पर रखा जाता है और एक नली उनके मुंह के द्वारा गले में डाल दी जाती है और वो जो कनेक्ट होती है वो इस मल्टीमीटर से कनेक्ट होती है, जहाँ पे ये सारी चीज़ें मेजर होती है। कई बार देखा होगा कि इस तरह के जो सीरियस कंडीशंस के मरीज होते हैं उन्हें आईसीयू में रखा जाता है। आईसीयू यानी कि इंटेंसिव केयर यूनिट, जहाँ पे मरीज की हर समय बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत होती है। इसलिए वहाँ पे हर समय कोई ना कोई नर्स या डॉक्टर जो होते हैं वो अवेलेबल होते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। इस वेंटिलेटर की आवश्यकता हमें तब होती है जब हम स्वयं सांस ले पाने में असमर्थ होते हैं। कोरोना वायरस आया था उस समय आप सभी को पता होगा कि हमारा जो शरीर था, कोरोना वायरस सबसे पहले हमारे लंग्स में अटैक कर रहा था और फिर धीरे धीरे हमारे सभी महत्वपूर्ण पार्टों में फैल के हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत और परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, और सारे हमारे जो बॉडी पार्ट्स थे वो उससे ग्रसित हो जाते थे और हमें क्या होता था, सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा कठिनाई होने लगती थी। तब ये वेंटिलेटर संकट मोचक बन के हमारे प्राणों की रक्षा करी थी इसने, और हमें काफ़ी हद तक जीवन दान दिया था। इसे रेस्पिरेटर ब्रीदिंग मशीन या मैकेनिकल वेंटिलेटर भी कहा जाता है। कुछ वेंटिलेटर जो होता है वो इलेक्ट्रॉनिक होते हैं और कुछ बैटरी से चलने वाले होते हैं। इन्हें मुख्यतः
अस्पताल, एम्बुलेंस, नर्सिंग होम और कई बार अगर सारी सुविधाएं उपलब्ध हो और मरीज बिल्कुल भी कहीं दाएं बाएं जाने लायक ना हो तो घर पे भी ये सुविधा उपलब्ध कराई जा सकती है, लेकिन डॉक्टर की रेख देख में। वैसे ये सभी बीमारियों में ज़बरदस्त काम आता है, किंतु प्राय निम्नलिखित बीमारियों के कारण मरीज को ना चाहते हुए भी इसका सामना करना पड़ता है, जैसे स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, निमोनिया, लंग इन्फेक्शन, कोमा, ब्रेन इंजरी, ड्रग ओवरडोज इत्यादि। इसलिए आप सभी से हाथ जोड़ के मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने आप को स्वस्थ रखें। प्रतिदिन 15 मिनट 20 मिनट तक योगा जरूर करें। स्वस्थ, स्वच्छ और पौष्टिक भोजन निर्धारित समय से करें। खाने से पहले और खाने के बाद आधे घंटे बाद पानी पिएं। मोबाइल और टीवी से दूरी बना के रखें और अपने आप को स्वस्थ रखने की कोशिश करें ताकि बीमारियों को कम से कम किया जा सके और इस वेंटिलेटर जैसी खतरनाक चीज़ तक हम जा ही ना पाएं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।